पहुंच गए हम लोग। क्यों भाई गाड़ी स्लिप कर रही बहुत अच्छी वाली साइकिल। छोड़ जाने दे, निकलते यार, थोड़ा आगे देख के आते। वैसे आपको सही बताओ तो वीआर लेक में एंट्री नहीं मिली है आज। तुम्हारा भाई 2 जगह गया, दोनों जगह पे एंट्री नहीं मिली, तो व्यू का कारण और ये बारिश तो इतना ज्यादा हो रहा है। दोनों का बैड लक चल रहा है, दोनों का बैड लक चल रहा है। आज नेचर भी बोल रहा है तुमको बाहर आना ही नहीं चाहिए था, बारिश भी देख रहे हो इतनी हो रही है, और ये तो साला साइकिल में बैठ के जा रहा है।